हेलो फ्रेंड्स, वेलकम है आप सबका हमारे और आपके यूट्यूब चैनल अदीब टेक में। तो फ्रेंड्स, आज जो वीडियो हमारा है एक संबल होगा उस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ कि आप सामान को परचेज़ करके, अगर कोई आप ऑनलाइन सामान परचेज़ करके अपने घर पे लाते हैं और असेंबल करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। तो हमारे पास आज एक गेमिंग सीपीयू है जो हम असेंबल करेंगे। तो उसके लिए आप ये जो देख सकते हैं ये हमारा जो है कूलिंग फ़ैन है और ये हमारा है 760 का मदरबोर्ड है और एनवीडिया का ग्राफिक्स है 12 GB का ये। और आपका ये NVMe स्लोट वाला है, आपका 2 TB का SSD है, i7 का प्रोसेसर है और आपका SMPS है। तो ये सारा कुछ मैं आपको, ये आपका 32 GB का 16 का 2 स्टिक यानी 32 GB का रैम है। ये सारा कुछ हम आपको रेडी करके दिखाएंगे। सबसे पहले तो अब मैं ओपन करके आपको सारा सामान दिखाऊंगा, फिर आपको असेंबल करने के लिए मैं आगे प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे करना है। तो चलिए सबको मैं ओपन कर लेता हूँ फटाफट से। जी। स्टॉप कर दो। स्टॉप। सबसे पहले हम अपना क्या करेंगे, प्रोसेसर लगाएंगे। उसके लिए आपको एक सिंबल है, इसको निकाल देना है। ये प्रोसेसर आपको ध्यान से बैठाना होगा क्योंकि इसमें पिन होता है, वो पिन टेढ़ा होने से आपको प्रॉब्लम करेगा। तो गाइज यहाँ पे हमारा जो SSD है 2 TB का,
ये आपका NVMe है, तो हम स्लॉट यहाँ पे दिया हुआ है, दो स्लॉट, आप NVMe M2 दोनों लगा सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये स्क्रू निकाल करके इसको बाहर निकालना होगा। इसमें कूलिंग पेस्ट ये है, इसका कूलिंग पैड, तो इसका प्लास्टिक को आपको निकाल देना है और सिंपल से इसको यहाँ पे आपको बैठा देना है। और यहाँ पे आपको लॉक सिस्टम दिया होगा, इसको आप ऐसे खींचेगा, फिर इसको छोड़ दीजिएगा, ये लॉक हो जाएगा अच्छे से। उसको लगाने के बाद फिर से आपको इसको सेट कर देना है फटाफट से। बस 16 GB का 2 स्टिक का पिन आपका रैम है, सो यानी 32 GB का। इसको हमको फिट कर देते हैं फटाक से। बैठ गया है। उसके बाद ये आपका ग्राफिक्स कार्ड जो है 12 GB का, ये आपको यहाँ पे लगेगा, ये स्लॉट में। ये आपका लॉक होता है, ये हटा देना ऐसे, यहाँ पे आपका ये बैठ जाएगा। ये इसको आप बाद में कैबिनेट लगाने के बाद भी लगा सकते हैं, हम फिलहाल अभी ऐसे ही इसमें विंडोज़ चलाएंगे तो उसको यहीं से लगा देते हैं। ठीक है, तो गाइज़ हमारा जो असम्बल है पूरा पूरा रेडी हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी हम सिस्टम में विंडोज़ चला रहे हैं। विंडोज़ अगर आपको डालना नहीं आता है तो हम पिछली वीडियो में विंडोज़ कैसे डालते हैं वो वीडियो डाला हुआ है हमारे चैनल में, जाके आप देख सकते हैं और विंडोज़ को इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से आपको असम्बल कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका एंटीना है वाईफाई का। ठीक है, तो ऐसी वीडियो के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को कर दीजिए शेयर। तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, टाटा बाय बाय।